मॉर्निंग गाइज, गुड मॉर्निंग फ्रॉम हानले। कल रात को 11 बजे हम यहाँ पहुँचे। बहुत सारा प्रॉब्लम हुआ हमको। दुर्गेश के बाइक का सुबह टायर पंचर रिपेयर किया, फिर वापस मेहुल गिर गया 2 बार, और फिर उसका भी ये गेयर लीवर टूट गया था, वो भी हमने रिपेयर किया। जो भी डोमिनार ओनर्स देख रहे हैं नई वाली, प्लीज़ आगे का क्रैश गार्ड चेंज करा के दे दो। और स्टॉक वाला मत रखो। हाँ, उसका लेग गार्ड भी टूट गया। डबल आला रे मला एक। और सुबह फिर रात को कुछ व्लॉग ही नहीं किया, और रात को भी फिर वापस यहाँ पे आने से पहले हानले का जो चेक पोस्ट है वहाँ पे हम दिखा रहे थे आईडी, और तभी हुआ दुर्गेश का पंचर और मेहुल का पंचर। तो आज सुबह 6:30 बजे जाके पंचर करा लेके क्या है। और अब हम जा रहे हैं ऑन टॉप ऑफ द वर्ल्ड, ओमलिंगला। हाँ, और आप अगर पैंगोंग से हानले आ रहे हो तो वॉर मेमोरियल है वहाँ पे, रिजिंगला ऐसा, वहाँ पे पूछ लेना, वहाँ से शॉर्टकट है। मतलब आप जल्दी पहुँचोगे, शॉर्टकट नहीं है, सेम टाइम में पहुँचोगे। अच्छा रोड है, तो वो आज ज़रूर पूछना। और हम निकल चुके हैं फॉर ओमलिंगला। हैव टू टेक पद्मास गेस्ट हाउस से हम निकले। यहाँ पे बोर्ड लगा है, देखो पद्मास गेस्ट हाउस का। कल रात को आपको दिखाने होगा। to go straight for around 750 meters, and bike is feeling very light because we have removed all the panniers, top box, everything. Just the tank bag. I removed all the jerry cans as well, and we got few people from Karnataka who told us the route. They have been there yesterday. हाँ, ओए आज वहाँ पे एक पुल मिलेगा, यहाँ आगे मिलेगा। हाँ, पुल निकालो, पुल निकाल के मेन रोड है, उधर गाँव है ना। हाँ, गाँव है ना, उधर गाँव में पहुँचेगा। हाँ, फिर कच्चा रास्ता मिलेगा, तो सीधा जाओ, कच्चा रास्ता पकड़ के जाओ, ये से जाओ यहाँ आगे। ठीक है, आगे पूछ। रोड कटिंग वाला रोड मिल जाएगा, बड़े को ऊपर हाँ, कटिंग होगा ना। हाँ, उसमें चढ़ जाओ, उसमें चढ़ के बुलबुला है ये ऊपर, जब ऊपर। और ये देखिए जो हमको देख रहा था, गधे, लद्दाखी गधे। अरे वेगळे दिसतात बघ कसे, घोड़े जैसा दिखते हैं। और यहाँ पे घोड़े भी है। वाह, आज बहुत अच्छे नज़ारे दिख रहे हैं। ये देखिए लद्दाखी गधे, मस्त दिखते हैं यार। इन लोग कलर इनका अलग है, देखो नॉर्मल गधों जैसे नहीं है, एकदम अलग कलर है उनका। घोड़े जैसे लगते हैं थोड़े थोड़े, लेकिन ये है गधे। कुठून आलेत? मुंबईवर ना? आम्ही पण मुंबई, वसईवर आलेत। कुठला? कोण? तिचा सहे माहेर नरेश नाव आहे। हां का? तिथे विचारून येतं पुढे कोणाला? चला आम्ही पण विचारतो, तुम्हाला सांगतो। और हमें ऐसा पता चला है कि एक कोई तो नरेश करके, वो भी विरार से आए यहाँ। मिलते हैं उनको भी। हाँ यही है। तुम्ही कुठून आले? विरारवर ना का? आम्ही वसईवर ना। ते बोलले मला मागे इमानुएल पाडे राहते। हाँ, और हमें यहाँ पे मिल गया है ग्रुप ऑफ राइडर्स। मुंबई से आए ये भी, और जा रहे होने का। ये अंकल को तो मानना पड़ेगा, इनका चैनल सब्सक्राइब करना, जेपी प्राइड, क्योंकि ये एक्टिवा लेके आए यहाँ तक। सोचिए आप एक्टिवा लेके ओमलिंगला। डेंजर है, डेंजर। हमें तो हिमालयन से हमारी फट रही थी, लेकिन ये देखो और ये भी ये एज में सॉलिड यार, मानना पड़ेगा अंकल को। और ये कैसे ओमलिंगला अभी नया है, तो इतने लोगों को पता नहीं और डायरेक्शंस भी नहीं दिया हुआ है, लेकिन हम जा रहे हैं उसकी ओर।
हमारे सामने दुर्गे, जिसके सामने एक है हिमालयन वाला, वो फुल लोडेड बाइक लेके आया है। हिमालयन ने तो है पावर, चढ़ जाएगी, लेकिन आप ध्यान देना फुल जितना है आपको लाइट कैरी कर सकते हो उतना लाइट आप कैरी करना, क्योंकि ये 19,000 फीट से ऊपर है तो ऑक्सीजन की कमी होगी उस पर, बाइक आपको उतना रिस्पॉन्स देगी नहीं। तो ये ध्यान देना, कभी भी यहाँ दें एकदम लाइट वेट लेके आना। उघडा लागेल। और ये जो क्रॉसिंग है इसको आपको खोल के जाना है, वापस लगाना है। हाँ हाँ, कारण की हा रस्ता माहिती आहे बंदच आहे असा, मग आपण उघडून लावायचा परत परत इकडून। हां हां, मेन आहे ना वो 40ला वरनं आहे, पण 40ला वरनं कसं आहे एवढी स्टीप क्लाइंब आहे, ऑफ रोड आहे। 8-9 किलोमीटर ऑफ रोड। हाँ, नंतर मग एकदम मस्का। ये ध्यान देना, निकालना और वापस सब जाएंगे, उसके बाद लगाना भी है। हाँ का दाना डबल वाले कौन है? ये ध्यान देना, सब जाएंगे फिर वापस ये लगाना है। अब डबल सीट कोण है? इजी आता। पहिले आहे ना, आता 8-10 दिवस अगोदर हे एकच लाईन होती फक्त। मी काढून टाक, नाही घातले। ए हळू, अरे ते एवढे वैसे वो सब राइडर से वो तो निकल गए, किसी ना किसी को तो काम करना था, तो नेक काम में देरी क्यों, इसके लिए हमने कर दिया। और वो सब कैसे सोलो राइडर थे और हम पिलियन के साथ थे, तो हम उतर गए, चलो कुछ नहीं। और उस थोड़ा आगे आने के बाद अब ये टायर मार्क्स फॉलो करना, और आपको कुछ नहीं करना है। बाइक फंस चुकी है रेत की वजह से शायद, अब हम ट्राई करेंगे। उतर और उतर, यहाँ पे सिंगल ही चढ़ना। क्या बोल रहे? हाँ, मैं बोल रहा हूँ हालत खराब हो गया। हालत खराब हो गया। यहाँ पे आपको बाइक उतर के चढ़ना पड़ेगा। आए जाते फॉकॉस ना चढ़ना। अरे हमारे भाई वो भी गिर गए, फुल सैंडी सैंड। कब आएगा अच्छा रास्ता? इतने डेंजरस रोड है ना, क्या बताओ आपको। और ये दोनों
गिर चुके। शिट, लागला का? उतर। A few moments later. वहाँ देखो क्या लिखा है, वेलकम टू द वर्ल्ड्स हाईएस्ट मोटरेबल रोड, यू आर अप्रोचिंग वर्ल्ड्स हाईएस्ट कैफेटेरिया। यहाँ से है फर्स्ट व्यू ऑफ उमलिंगला। शायद से वो पहाड़ है शायद। हम अभी पहुंचने वाले उमलिंगला पास। बहुत ही टफ रोड है, डबल सीट चढ़ नहीं रही है बाइक। 1000 meters टू रीच उमलिंगला। हम पहुंच गए उमलिंगला पास। Umlingla Pass, we are here and we have done it. ह्याची गाडी कुठे? हल्दी आपल्यासारखी। हा का? माझी चढतच नव्हती बाईक पहिल्यावर पण नव्हती चढत, मारत होती ती। और फाइनली मौजूदी हो रहा है ऑक्सीजन का प्रॉब्लम, तो इसलिए ऑक्सीजन यूज़ करिए। सादे इंसान का काम नहीं है। A few moments later. हम पहुंच चुके हैं, me and my wife, to the world's highest motorable pass. That's उमलिंगला। हमारा फ्लैश ने बहुत अच्छे से साथ दिया, चढ़ ही नहीं रहा था जैसे कि आपने देखा होगा इसी व्लॉग में पहले। बहुत ही अच्छा फीलिंग है यार, और बहुत ही टफ रोड है। गिरना तो Legends go to Umlingla. Yes, that's true. Men's go to Khardungla and legends go to Umlingla. और मंथन भाई के बाइक ने भी अच्छा परफॉर्म किया है। 2 बार गिरे बेचारे, थोड़ा धोखा दिया था 2 मिनट के लिए 17,000 फीट पे, फिर भी बहुत अच्छी तरह से हुआ है और सबके बाइक ने अच्छा काम किया है। थैंक्स टू आवर बाइक्स ऑल्सो।